अस्सलाम वालेकुम जी एवरीवन। देखें मेरी गाड़ी का टायर पंचर हो गया था। ये गाड़ी है तो अभी इसका टायर चेंज करते हैं। इसकी स्टेपनी लगानी है। ये हमारे तो ये भाई हैं, इनकी बहुत मेहरबानी जो हमें ये चेंज करके दे रहे हैं कि हमें तो मालूम नहीं है कैसे चेंज करते हैं। ये भी ये जैक लगाएंगे नीचे, जैक आप खुद लगाएं तो ये भाई आप स्टेपनी खोलने जा रहे हैं। चलें जी आपको साथ साथ बताते हैं कि ये टायर कैसे तब्दील करते हैं। सही है। ये आपने किधर लगाया जैक, थोड़ा दिखाएं। इसके फ्रेम के नीचे लगा। अच्छा फ्रेम के नीचे। और ये किधर ये लगे हुए हैं बंदे स्टेपनी खोलने के चक्कर में। इसमें खोलना हो आइया ये मैं आया हूँ तो बताया था तभी पता चला है कैसे खोलता है। हाँ ये और कोई नट ये शुरू नहीं ये तल्ला हल्ला कौन ये अशनी ये स्टेपनी है जो नीचे आएगी ये वाली। और इसके बाद ये वीडियो में आ रहा है पूरा। ये अब स्टेपनी हम निकालेंगे। इसके बाद हैं उस्ताद है वही है ना। इसके बाद हम ये लगा दिए जी। और अभी हम आपको मिलते हैं थोड़ी देर के बाद।